हेलो स्टूडेंट्स, आई एम अमरजीत सिंह, योर टीचर ऑफ इंग्लिश सब्जेक्ट एंड आई वेलकम यू ऑल टू माई क्लास। एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी द पोएम, द फर्स्ट पोएम ऑफ फर्स्ट फ्लाइट, डस्ट ऑफ स्नो। एंड बिफोर जस्टिफाइंग द टाइटल और बिफोर एक्सप्लेनिंग द टाइटल, आई वॉन्ट टू डिस्कस समथिंग अबाउट the poet Robert Frost. As you know students, Robert Frost is an American poet, and he was born in March 26, 1874 and died in January 29, 1963. He is well known for his realistic writings of rural life. It means he writes the things as they are. And his use of American informal slang speech, informal speech also. It means he is known for his slang, American slang also. And when you study the poem of Robert Frost, you will find that his poems are set in rural life and of the early 20th century. And his theme, the poem's theme, is a complex social and philosophical. We have a great message when we read the poem of Robert Frost. And basically, he punches on the superstitious thinking of the people of society. He won 4 Pulitzer Prizes for poetry as well, and it's a great achievement for any poet. Now let's discuss the poem Dust of Snow. Here dust of snow means a very small quantity of a thing. Here the poet is in bad mood, and a dust of snow works as a remedy to bring happiness, or in bringing happiness in poor's life. So here Robert Frost punches on the superstitious belief of people, as people think that there are some super natural power or superstitious power which affects our life. That is not so. In our daily life as well, when we see that a cat crosses the road, we stop there for someone to go over or go ahead. That is not so. And I think we do a wrong thing there, because that is a superstitious thing. It has nothing to do with scientific point of view. Similarly, here you can see, when you study the poem, you will see that there is hemlock tree, there is crow, and crow is also itself a bad omen. Hemlock tree is also a poisonous tree. So here we have different things which are related to bad omen. But in spite of relating bad omen, the things help the poet in his recreation or moving the mind of the poet, because the poet is in sad mood, the poet is in grief, and the things which we think that they are bad omen helps the poet in turning his mind in a happy mood. So let's see the poem, what happens in the poem according to the poet. The way a crow swooped down on me the dust of snow from a hemlock tree. Here swoop means shake. It means in Hindi you can say hilana.
Hemlock means a poisonous tree with small white flowers. Here, a hemlock tree means a poisonous tree, एक जहरीला पेड़ उजले फूलों के साथ होता है hemlock tree. And now, the explanation of the above lines, the way a crow swooped down on me, the dust of snow from a hemlock tree. The poem is set in a scene where the poet is in bad mood. देखिए poem इस उस सीन में सेट किया गया है जहाँ पर पोएट जो है वो बैड मूड में है, अच्छे मूड में नहीं है. एंड इज वॉकिंग बाई ए ट्री, और एक पेड़ से गुजर रहा है जिसका नाम है हेमलॉक ट्री. हेमलॉक ट्री इज ए पॉइजनस ट्री. हेमलॉक ट्री क्या होता है, एक पॉइजनस ट्री होता है. एज ही पासेज बाई, जैसे वो वहाँ से गुजरता है, ए क्रो हैपेंस टू थ्रो सम स्नो डस्ट ऑन हिम. तो एक कौवे के द्वारा कुछ जो स्नो के डस्ट हैं वो गिराए जाते हैं पोएट पर. हियर it is not clear that how the snow or dust of snow falls on the poet, whether it falls on his head or shoulders is unknown. matlab ki ye wo uske shoulder par girta hai ki uske sar par girta hai ye to pata nahi hai. as there is no specific mention in the poem, yahan par koi khas nahi bataya gaya ki kahan wo gira hai. also the readers are left in doubt. yahan par रीडर ये भी उनमें ये भी डाउट है अबाउट द बर्ड स्पेसिफिक एक्शन, कि कैसे गिरा, वो उड़ रहा था तो गिरा, बैठा तो गिरा, मैंने कैसे वो जो डस्ट ऑफ स्नो था वो गिरा कैसे. वेदर द क्रो वाज लैंडिंग, वो उस पर क्या कर रहा था, कि बैठ रहा था शिवरिंग विद कोल्ड या ठंड से कांप रहा था, री एडजस्टिंग इट सेल्फ ऑन द ब्रांच, और अपने आप को संभाल रहा था डाली पर, और टेकिंग ऑफ या उड़ रहा था. इट हैपेंड टू सेंड सम पार्टिकल्स ऑफ स्नो अपॉन द अर्थ, और इससे क्या हुआ कि कुछ कण जो थे स्नो के वो किस पर, पोएट पर गिर गए. हियर द टू एजेंट्स ऑफ नेचर, यहाँ दो एजेंट आपको मिलेंगे नेचर के. द हेमलॉक ट्री एक पहला है जो कि पॉइजनस ट्री है, एंड द क्रो और दूसरा कौवा है. आर सिग्निफायर्स ऑफ सैडनेस एंड ग्लूम, ये अपने आप में क्या है, सिग्निफायर्स हैं, मतलब कि ये प्रतीक हैं उदासी के, है ना, ये प्रतीक हैं. जस्ट लाइक द पोएट मूड वॉज इन द ओपनिंग सीन, जैसा कि कवि का, इस तरह से देख सकते हैं कि जैसा कि कवि का मूड क्या है ओपनिंग सीन में, यानी कि जब हम पोएम को पढ़ते हैं तो उस समय कवि क्या है, तो कवि आपका वो बैड मूड में है, वो गुड मूड में नहीं है. तो यहाँ पर देखते हैं कि अब क्या होता है, आगे देखते हैं. यहाँ पर ये दिखाया गया कि दोनों जो हैं सिग्निफायर्स हैं किसके, तो सैडनेस के और ग्लूम के. लेकिन आगे क्या होता है, ये जो सिग्निफायर्स हैं सैडनेस के और ग्लूम के, तो क्या ये मदद करते हैं पोएट के मूड को ठीक करने में, या फिर उसके मूड को और बेकार कर देते हैं, देखते हैं अगले स्टेंजा में. ही हैज गिवन माई हार्ट ए चेंज ऑफ मूड एंड सेव्ड सम पार्ट ऑफ ए डे आई हैड र्यूड. हियर र्यूड मीन्स हेल्ड इन रिग्रेट, यानी पछतावा करना, है ना. फॉर रीजन्स अननोन, कारण पता नहीं है. द अथर वॉज हैविंग ए टेरिबल डे, मतलब कि जैसा कि हमारे साथ भी होता है कई बार कि हमारा दिन बेकार चला जाता है और आदमी उदास रहता है. तो एक चीज देखा जाता है कि यहाँ पर भले ही इस पोएम में कहा गया हो कि या फिर हम सुपरस्टिशियस बिलीफ रखते हैं कि किसी चीज़ से क्या होता है कि आप कोई जैसे बिल्ली रास्ता काट दिए तो आपका जो खराब समय हो जाता है, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें देखी जाती है सुपरस्टिशियस थिंग. लेकिन आप समझिएगा कि एक बात अगर मैं बोलूँ आपसे, तो वहीं एक बात आपको क्या करता है कि आपको एकदम खुश कर देता है. आप दिन भर खुश हैं, और कोई व्यक्ति क्या करता है कि एक छोटा सा शब्द आपको बोल देता है और उससे आपका पूरा दिन, उसके बाद वाला दिन बेकार हो जाता है. तो ऐसा नहीं है, एक छोटी जो हमारे यहाँ नेचर में या फिर हमारे सराउंडिंग्स में छोटी छोटी चीज़ें भी हैं, वो हमें क्या कर सकती हैं, हमारे मूड को बदल सकती हैं, अच्छे से बुरा और बुरा से अच्छा कर सकती हैं. यहाँ वही चीज़ दिखाने का प्रयास किया गया है. बट द फॉलिंग ऑफ द स्नो ऑन हिज हेड लिफ्टेड हिज मूड इंस्टेंटली, लेकिन जैसे ही वो स्नो का जो डस्ट है वो गिरता है उसके सर पे, तो वो क्या करता है, उसके तुरंत उसके मूड को क्या करता है, ठीक कर देता है. ही हैड ऑलरेडी स्पेंट हिज डे इन ए बैड मूड, पहले ही वो अपना जो दिन है मतलब कि खराब मिजाज में बिताया है. बट द रेस्ट ऑफ इट वॉज सेव्ड बाई द क्रो एंड द हेमलॉक ट्री, और लेकिन बाकी बचा लिया जाता है किसके द्वारा, तो उस कौवे के द्वारा, और हेमलॉक ट्री जो है मानी पॉइजनस पौधा है, उस पेड़ है, उसके द्वारा. तो यहाँ देख सकते हैं कि क्रो जो है और हेमलॉक ट्री है, ये दोनों बैड ओमेन है, अशुभ चीजें हैं जिसको मानते हैं हम अशुभ, लेकिन ये क्या करते हैं कि पोएट के मूड को अच्छा बना देते हैं. यानी कहने का अर्थ ये है कि एक इंसिडेंट आपके जीवन आपके साथ होता है, एक सब जो है वर्ड है, वो आपके मिजाज को या आपके मूड को बेहतर कर सकता है या खराब भी कर सकता है. तो यहाँ कोई अच्छा कोई बुरा नहीं होता है, ये डिपेंड होता है सिचुएशन पर कि हमारा सिचुएशन कैसा है. यहाँ कोई भी चीज़ अच्छा नहीं होता है, बुरा नहीं होता है, अपने अपने जगह पर सब कुछ अच्छा है और बुरा भी है.
जनरली हेमलॉक ट्री एंड क्रो आर यूज्ड फॉर नेगेटिव रेफरेंसेज. ये देखिए हेमलॉक ट्री और क्रो जो है इनका प्रयोग नेगेटिव रेफरेंस में होता है, बट द पोएट यूज देम ब्यूटीफुली टू पोर्ट्रे दैट इनऑस्पिशियस थिंग कैन ब्रिंग जॉय एंड हैप्पीनेस टू. कहता है कि इनऑस्पिशियस थिंग जो है यानी कि जो अशुभ चीजें हैं वो भी हमारे लिए खुशी आनंद ला सकते हैं, है ना. यहाँ पर पोएट ने बहुत अच्छी तरीके से इसको चित्रित किया है. वन मस्ट नॉट टेक थिंग्स फॉर ग्रांटेड. हमें ये नहीं ले लेना चाहिए कि इससे यही होता ही है. देखिए अपने अपने जगह पर हर चीज अच्छी होती है और हम टेक फॉर ग्रांटेड किसी चीज को नहीं ले सकते हैं कि इसे यही होता ही है ना. जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो अशुभ चीजें हैं यहाँ क्रो है और हेमलॉक ट्री है, फिर भी ये क्या करते हैं कि ये पोएट के मूड को ठीक कर देते हैं. ठीक है. एंड शुड बी ओपन एंड एक्सेप्ट विच इवर वे नेचर चूजेज टू ब्लेस अस. तो हमें क्या करना चाहिए, हमें खुला होना चाहिए और एक्सेप्ट करना चाहिए जिस तरीके से नेचर हमारे साथ रहता है और हमें जो मतलब कि जिस प्रकार से हम नेचर के साथ रह सकते हैं, जिस प्रकार से नेचर हमारे साथ रहता है, उस तरीके से हमें एक्सेप्ट करना चाहिए नेचर को. यहाँ पर ये इस पोएम में यही बताया गया है. आगे देखते हैं इस पोएम में. स्टूडेंट्स हमारे पास कुछ लिटरेरी डिवाइसेज है, 10 अक्षरों के लिटरेरी डिवाइसेज हैं. देखिए यहाँ पर राइम स्कीम जो है वो है ABABCDCD. आप देखेंगे राइम स्कीम कैसे देखा जाता है, तो यहाँ पर हम आपको दिखा दें. जैसे कि यहाँ क्रो है तो ए हो गया, और यहाँ पर इससे क्रो से ये जो है मी, क्रो से ये जो मी है ये क्या नहीं हो रहा है कि राइम नहीं हो रहा है. क्रो और मी अलग अलग हो जाते हैं, लेकिन स्नो और क्रो जो है वो उसका राइम मिल रहा है. तो क्रो को हम ए मान लेंगे और यहाँ मी को बी मान लेंगे, क्योंकि नहीं मिल रहा है तो ये बी हो गया. लेकिन जैसे ही ये स्नो जो है ए वाले से मिल रहा है तो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा. तो ए बी ए हुआ ना, और ट्री मी से ट्री राइम मिल रहा है तो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा. यानी कि ए बी ए बी, तो ए बी हो गया यहाँ पर. अब अगला लाइन जो है इसका, यानी दो स्टेंजा में ये बटा हुआ है, तो अगला जो लाइन है वो है यहाँ पर हार्ट है. तो देखिए हार्ट ना तो यहाँ पर हार्ट ना तो आपको क्रो से मिल रहा है, ना मी से मिल रहा है, ना सुनो से मिल रहा है, ना ट्री से मिल रहा है. तो यानी कि ये जो चीजें हैं वो अलग हैं और अलग हैं, हार्ट अलग है. तो यानी कि ए बी तो ले लिए, तो सी हो गया. ये सी हुआ ना. अब यहाँ देखिए यहाँ पर चेंज ऑफ मूड जो है वो क्या है, यहाँ पर चेंज ऑफ मूड जो है वो हार्ट से नहीं मिल रहा है, यानी कि ना ए से मिल रहा है, ना बी से मिल रहा है, ना सी से मिल रहा है. तो ये क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा. लेकिन वही पार्ट जो है हार्ट से मिल रहा है यानी कि सी से मिल रहा है, तो यहाँ सी हो जाएगा. और रीड जो है मूड से मिल रहा है तो यहाँ पर डी हो जाएगा. यानी क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, यानी कि इसका पूरा राइम स्कीम हो जाएगा ए बी. देखिए यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं ए बी, फिर यहाँ देख सकते हैं नीचे सी डी, क्योंकि सी से यहाँ पार्ट मिल रहा है हार्ट से और मूड से रीड मिल रहा है, तो सी डी सी डी. यानी कि इसका पूरा राइम स्कीम हो जाएगा ए बी सी डी सी डी, इसका राइम स्कीम हो जाएगा. अभी देखिए इसमें एल्ट्रेशन का प्रयोग किया गया है. एल्ट्रेशन क्या होता है, तो यहाँ देख सकते हैं द अकरेंस ऑफ द सेम लेटर और साउंड एट द बिगिनिंग ऑफ एडजेसेंट और क्लोजली कनेक्टेड वर्ड. यानी क्लोजली कनेक्टेड वर्ड जो है या एक ही लाइन में जो वर्ड हैं उनका कह रहा है कि द अकरेंस ऑफ सेम लेटर और साउंड, यानी एक ही लेटर का बार बार आना या उसके साउंड का बार बार आना एल्ट्रेशन कहलाता है. जैसे यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल दिया गया है कि हैज गिवन माई हार्ट. यहाँ देखिए एच और एच यहाँ पर दो आया है, एक ही लाइन में आया है, तो ये एल्ट्रेशन के एग्जाम्पल है. एंड सेव्ड सम पार्ट, तो सेव्ड एस एस दोनों आया है, तो यहाँ पर क्या है एल्ट्रेशन है आपका. आगे बढ़ते हैं दूसरा, तीसरा है इन्वर्सन जो है. यहाँ देखिएगा इन्वर्सन जो है व्हेन द स्ट्रक्चर ऑफ ए सेंटेंस इज चेंज्ड बाय द पोएट टू क्रिएट राइम. जब स्ट्रक्चर जो होता है सेंटेंस का उसको बदला जाता है राइम को क्रिएट करने के लिए, दिस पोएटिक लाइसेंस इज कॉल्ड इन्वर्सन. तो यही पोएटिक लाइसेंस क्या कहलाता है, इन्वर्सन कहलाता है. जैसे स्टेंजा वन में आप देख सकते हैं या वन में दिखाया गया कि यहाँ पर इन्वर्सन का आपका एग्जाम्पल दिखाया गया है. आगे बढ़ते हैं एसोनेंस. एसोनेंस क्या कहता है, द प्रोमिनेंस ऑफ ए वोवेल साउंड थ्रू आउट ए लाइन. अगर पूरे लाइन में अगर पूरा जो प्रोमिनेंस हो, यानी कि क्या कह सकते हैं कि वो पूरा जोर हो वोवेल पर, तो उसको हम कहते हैं एसोनेंस. जैसे सुक डाउन ऑन मी, ओ साउंड इज प्रोमिनेंट. यहाँ पर सुक डाउन ऑन, यहाँ ओ साउंड जो है वो प्रोमिनेंट है, माने वो ज़्यादा यहाँ पर दबाव दिया जा रहा है वो साउंड को, इसलिए क्या है यहाँ पर एसोनेंस. ये पोलिटिकल डिवाइस है यानी लिटरेरी डिवाइस है. आगे बढ़ते हैं इंजेम्बलमेंट. इंजेम्बलमेंट क्या होता है, वेन द सेम सेंटेंसेज कंटिन्यूज टू द नेक्स्ट लाइन. अगर एक ही वाक्य को, एक ही सेंटेंस को अगले लाइन में भी कंटिन्यू किया जाता है विदाउट द यूज ऑफ एनी पंक्चुएशन मार्क्स, बिना पंक्चुएशन मार्क्स का उपयोग किए हुए, इट इज कॉल्ड इंजेम्बलमेंट. तो इसे इंजेम्बलमेंट कहा जाता है. इट हैज बीन यूज थ्रू आउट द पोएम. तो पूरे पोएम में आप देखेंगे तो इसका उपयोग किया गया है, बिना किसी पंक्चुएशन मार्क्स के लाइन को, सेंटेंस की लाइनों को कंटिन्यू किया गया है.
So this is the explanation of poem, and now we will summarize the poem, and we will see the key points of poem. What are the key points of the poem? So students, you can see that the poet was sitting under the hemlock tree. I will revise the poem so that you will understand the poem properly, and you don't have any doubt while understanding the poem. So I am revising the poem once again with you. The poet was sitting under the hemlock tree. Kabhi hemlock tree ke niche baitha hua hai. He was upset as his days did not go too well. Ye wo upset hai kyunki uska din acha sa nahi bita hai. Suddenly a crow sitting on the tree shakes the trees, and the fine particle of snow from the trees falls on the poet. अब यहाँ पर क्या होता है कि एकाएक कोई कौवा आता है और आकर के उस हेमलॉक ट्री पर बैठता है, और वहाँ से ऊपर से कुछ डस्ट पार्टिकल कर है, जो स्नो पार्टिकल है वो पोएट के ऊपर गिरते हैं. द सॉफ्ट एंड कोल्ड टच ऑफ स्नो चेंजेस द पोएट मूड. तो जो सॉफ्ट और कोल्ड टच होता है स्नो का, वो क्या करता है कि पोएट के मूड को ठीक कर देता है, फ्रॉम सैड टू हैप्पी, यानी कि सैड से हैप्पी कर देता है. ही स्टार्ट्स फीलिंग सूदेड एंड रिफ्रेश. उसको अच्छा लगता है, वो अब अच्छा महसूस करता है. इन दिस वे सिंपल मूवमेंट प्रूव्स टू बी वेरी सिग्निफिकेंट. इस तरह से एक सिंपल मूवमेंट जो है, छोटा सा एक क्षण जो है, वो महत्वपूर्ण यहाँ साबित होता है. एंड सेव्स रेस्ट ऑफ द डे ऑफ द पोएट फ्रॉम बीइंग वेस्टेड एंड हेल्ड इन रिग्रेट. यानी कि और बाकी का दिन जो है पोएट का बचा देता है. जैसे पोएट क्या कर रहा है, उसको बर्बाद कर रहा है दुख विलाप करके, पश्चाताप करके. द पोएम डिस्क्राइब्स अ वेरी सिंपल हैपनिंग इन वेरी सिंपल वर्ड. ये जो पोएम है वो वर्णन करता है एक सामान्य घटना को सामान्य शब्दों में. It tells us that sometimes even a small incident may prove to be a larger significance. ये बताता है कि छोटी छोटी चीज़ें भी कभी बहुत महत्व की हो जाती हैं. The poet is upset in the beginning. पहले तो beginning of the poem, यानी पहले poem में तो आप देख सकते हैं कि poet क्या है कि वो upset है. But a small incident of falling of snow, लेकिन ऊपर जो बर्फ गिरता है उसके शरीर पर, वो क्या करता है, changes his mood totally या completely, पूरी तरह से उसके मूड को बदल देता है. In the end of the poem, the poet feels relaxed. अंत में पोएम के पोएट क्या फील करता है, रिलैक्स फील करता है, एंड थैंकफुल, और थैंकफुल भी फील करता है टू द नेचर फॉर सेविंग द डे फ्रॉम बीइंग वेस्टेड. नेचर के लिए वो थैंकफुल महसूस करता है, या फिर रिलैक्स फ्रेश और नेचर के लिए क्या करता है, थैंकफुल महसूस, वो थैंक बोलता है नेचर को कि नेचर ने क्या किया कि उसके पूरे दिन को बचा दिया. तो स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि ये पोएम जो है वो आपके सुपरस्टिशियस व्यू पर आधारित है, और आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से रियलिस्टिक वे में इस पोएट ने इस पोएम को लिखा हुआ है, और नेचर का एक बहुत बड़ा महत्व होता है जीवन में. इसको यहाँ पर बताने का प्रयास किया है कि छोटी छोटी चीज़ें भी कभी कभी सिग्निफिकेंट इंसिडेंट को दिखाती हैं, और या सिग्निफिकेंट इंसिडेंट ला देती हैं एक छोटी छोटी चीज़ें. इसलिए दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं अपने स्थान पर ठीक होती हैं. हम किसी भी चीज़ को टेक फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते हैं. थैंक यू फॉर वॉचिंग. वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो.